हेलो, राधे राधे दोस्तों। तो ये देखिए मैं आज आप लोग के लिए क्या लेके आई हूँ रिव्यू और अनबॉक्सिंग में एक साड़ी जो मुझे मीशो से मिली है 290 रुपये की। और ये मैं खोल के तो नहीं दिखा पाऊँगी वैसे, लेकिन मुझे ये साड़ी बहुत पसंद आई है और बहुत मुलायम है। गर्मियों में डेली वेयर के लिए बहुत अच्छी है। ये मैं चढ़ाने के लिए लेके आई थी, इसीलिए नहीं दिखा सकती। बाय बाय।